नमस्कार, जय हिंद। स्वागत है नए वीडियो में। आज मैं आप सबसे खांसी जैसी खतरनाक समस्या पर बात करूंगा। जैसा कि मौसम परिवर्तन के साथ-साथ खांसी, कफ और जुकाम जैसी समस्याएं शुरू हो जाती है। तो इन सभी प्रकार की समस्याओं में क्विक रिलीफ के लिए कौन-कौन सी मेडिसिन्स का उपयोग करें और कैसे करें, इन सभी के बारे में बताऊंगा। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको खांसी के बारे में बता देता हूँ। जैसे आपको सूखी खांसी हो, जिसे बार्किंग या हुपिंग कफ भी कहते हैं, या आपको गीली खांसी हो, या आपको ऐसी प्रकार की खांसी हो जो खांसी रुक ही नहीं रही हो, गला छिल गया हो, गले में खराश हो, गले में जलन और सर्दी जुकाम और बुखार जैसी समस्याएं हो। तो इन सभी प्रकार की खांसी और सर्दी जुकाम में प्रयोग की जाने वाली आयुर्वेदिक और एलोपैथिक दोनों प्रकार की मेडिसिन्स के बारे में बताऊंगा। इस मेडिसिन्स का प्रयोग करके आप जल्द से जल्द राहत पा सकते हैं इन सभी समस्याओं से। जिसमें पहली मेडिसिन्स आयुर्वेदिक मेडिसिन्स है, जो सूखी और गीली दोनों प्रकार के खांसी में वर्क करेगी। पहली मेडिसिन्स आपको लेनी है सीतोपलादी चूर्ण और डाबर हनी टच सिरप। ये डाबर कंपनी का आता है, आप इसे मार्केट से इजीली ले सकते हैं, किसी भी मेडिकल स्टोर से। अब इन दोनों मेडिसिन्स का प्रयोग कैसे करना है, खाना कैसे है, दोनों को मैं बता देता हूँ। सीतोपलादी चूर्ण को आपको 2 चम्मच शहद के साथ 2 चम्मच सीतोपलादी चूर्ण मिला देना है और दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और गुनगुने पानी में 2 टाइम लेना है, सुबह और शाम में। और डाबर हनी टच सिरप जैसे सुबह में आप ले लेंगे, ठीक 1 घंटे बाद आप डाबर हनी टच सिरप को 2 चम्मच लेंगे। आपकी खांसी 3 दिन के अंदर ठीक हो जाएगी। अब चलिए मैं आपको कुछ एलोपैथिक मेडिसिन्स के बारे में बता देता हूँ, जिससे सूखी खांसी बहुत जल्द आराम हो जाएगी। तो पहली मेडिसिन्स है कोरेक्स डीएक्स सिरप। आप नाम सुने होंगे, अच्छे ब्रांड की मेडिसिन्स है। इसे आपको 2-2 चम्मच 3 टाइम लेना है। और अगर ये ना मिले तो आप पीरिटन्स यस सिरप ले सकते हैं। अगर पीरिटन्स यस ना हो आपके नज़दीकी मेडिकल स्टोर पे, तो उनसे बोलिए कि मैग्ना कफ डीएक्स सिरप दे दें या बेनाड्रिल सिरप दे दें। देखिए, ये सभी दवाएं एक कंपोजिशन की है, आप इनमें से कोई सी भी ले सकते हैं। और ये ध्यान रहे, ये प्रेग्नेंट महिलाओं को नहीं देना है, ठीक। प्रेगनेंसी में ये इनमें से कोई सी मेडिसिन नहीं चलेगी, तो आप सतर्क रहें। मैं आपको मेडिसिन्स के बारे में बता देता हूँ कि आप जो मेडिसिन्स ले रहे हैं मेडिकल शॉप से, वो कैसी है, किस प्रकार की है, तो इससे मैं आपको जागरूक कर देता हूँ। लेकिन ये मैं ज़रूर बता दूँगा कि इससे खांसी ज़रूर ठीक हो जाएगी। अब कुछ और मेडिसिन्स है जो कि काफ़ी फेमस है खांसी के लिए, जैसे गिरलिंटस सिरप और गिरलिंटस बीएम सिरप। अगर आपके छाती में जकड़न सी भी है या खांसते खांसते दम फूलने लगता है, तो गिरलिंटस या गिरलिंटस बीएम सिरप ले लें। इनका प्रयोग 2-2 चम्मच 3 टाइम लें। इनसे आपकी खांसी बहुत ही जल्द आराम हो जाएगी। लेकिन एक और प्रकार की खांसी होती है, जिसमें क्या होता है कि आप पहले से अस्थमा के मरीज़ हैं। तो अस्थमा के मरीज़ हैं, तो इनमें कौन सा सिरप लिया जाए। देखिए, इनमें क्या है कि ब्रोंकोपल्मोनरी डिसऑर्डर के चलते या ब्रोंकाइटिस हो जाता है या ब्रोंकियल अस्थमा हो, तो इन सभी जो अब मेडिसिन बता रहा हूँ, इनका प्रयोग करना है आपको। इसमें पहली मेडिसिन गिरलिंटस एलएस सिरप आती है, ठीक। इस मेडिसिन में लीवोसल्बुटामोल नामक कंपोजिशन है, जिसके कारण ये ब्रोंकोपल्मोनरी डिसऑर्डर में काम करती है, जिससे अस्थमा जैसे रोगों में काम करती है। एक एस्थालिन एएक्स सिरप आती है, ये भी काफ़ी पुरानी मेडिसिन है, आप ले सकते हैं। अगर आपको बहुत सस्ती मेडिसिन्स लेनी है, जैसे 30, 35, 40 रुपए की खांसी की मेडिसिन्स आती है, अगर कोई आपके घर में ओल्ड एज वाले हैं, तो उनको आप दे सकते हैं, जिन्हें अस्थमा का रोग हो या अस्थमा की शिकायत हो। एम्ब्रोडिल एस सिरप, ये काफ़ी सस्ती मेडिसिन्स है, लेकिन बहुत ही कारगर मेडिसिन्स है। आपको यकीन नहीं होगा, लेकिन आप एक बार इनका प्रयोग करें, गारंटीड आपको इसका रिजल्ट मिलेगा। चलिए, इसी में एक और मेडिसिन्स बता देता हूँ, एस्कोरिल एलएस सिरप। इन चारों मेडिसिन्स में से आप कोई भी ले लें। ये लेकिन ध्यान रहे, खांसी है लेकिन उनको अस्थमा का रोग है, या ऐसा है कि खांसते खांसते उनकी दम ज़्यादा फूल रही है, उनके लिए ही है सब सिर्फ ये। तो इनको खाना कैसे है, इनको भी ठीक 2-2 चम्मच 3 टाइम खाना है। ये पूरी तरह से उनकी खांसी को ठीक कर देगी 1 हफ्ते के अंदर।
अब चलिए मैं कुछ मेडिसिन्स और बता देता हूँ। जैसे कि क्या होता है कि आपको खांसी है, बुखार है, सर्दी है तो और सर दर्द भी कर रहा है, तो इनमें कौन कौन सी मेडिसिन्स लें, इनके साथ कौन सी एंटीबायोटिक का प्रयोग करें, वो मैं आपको बता देता हूँ। अगर ऐसी कोई शिकायत है, सूखी खांसी है आपको, तो आप कोरेक्स डीएक्स सिरप ले लीजिए। साथ में एजिथ्रल 500 mg नामक टैबलेट आता है, जिसमें एजिथ्रोमाइसिन कंपोजिशन है, ठीक। और तो कोरेक्स डीएक्स आपको 2-2 चम्मच 3 टाइम खाना है, और एजिथ्रल 500 का टैबलेट एक दिन में एक ही गोली खानी है। और मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि सर्दी भी है आपको और सर दर्द भी कर रहा है तो और फीवर भी है, तो जैसे सिनारेस्ट टैबलेट ले लीजिए, और साथ में सिनारेस्ट के साथ में एक मोन्टीना एल टैबलेट ले लीजिए। बस ये 4 मेडिसिन्स हैं जो कि आपके सर्दी और खांसी के साथ साथ आपको फीवर भी है तो उनमें ये काफ़ी मदद करेगी, और आपकी समस्या 3 दिन के अंदर ठीक हो जाएगी। तो फिर मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। इतना मेडिसिन्स के बारे में जितना मैं बताया हूँ, ये सभी के सभी ब्रांडेड मेडिसिन्स है, और मार्केट में यानी आपके नज़दीकी मेडिकल स्टोर पे बहुत आसानी से उपलब्ध है। तो आप इनमें से कोई सी भी मेडिसिन्स ले सकते हैं, और कैसे खाना है, कैसे प्रयोग करना है, मैं वीडियो में आपको बता दिया हूँ। तो इसका प्रयोग करें। चलिए मैं मिलता हूँ फिर से।